दादी ये लो खांसी की दवाई खा लो। मुझे नहीं खानी है दवाई, बहुत कड़वी है। चिंटू इधर आओ। चिंटू चलो दादी को सरप्राइज देते हैं। सबसे पहले पेड़ से इन सभी फलों को तोड़ लेते हैं। अब इनसे दवाई बनाएंगे। चलो सारे फल तोड़ लिए। अब इनको पानी में डालकर अच्छे से धो लेते हैं। अब इनका छिलका उतार लेते हैं। इन पत्तों को कैंची से काटकर इसके अंदर डाल दूंगा। चलो मैं जल्दी जल्दी इन सबको एक जगह मिक्स कर देती हूँ और इसके अंदर थोड़ा पानी डाल देती हूँ और इसको बंद कर दूंगी। चलो बस अब दादी की खांसी की दवाई बनने ही वाली है। भैया क्या ये लोग हमारी वीडियो को लाइक करेंगे? हाँ ये लोग जरूर लाइक करेंगे। और फाइनली हमने दादी के लिए खांसी की दवाई बना दी। अब इसको दादी के पास लेकर चलते हैं। दादी दादी हम लोग आ गए। ये लीजिए दादी, इसको पी लीजिए, आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। शुक्रिया बेटा।